हेलो दोस्तों, आज हम ब्रोंकाइटिस के बारे में बताएंगे। ये एक क्रोनिक लंग कंडीशन मानी जाती है जिसमें आपकी जो सांस की नलिकाएं होती हैं वो वाइड यानी कि चौड़ी हो जाती हैं और डैमेज होने लगती हैं। इसमें क्या क्या सिम्टम्स आ सकते हैं, जैसे सांस लेने में आपको तकलीफ होगी और जब आप खांसते हैं तो खांसते समय आपके बलगम भी आ सकता है, चेस्ट में पेन होगा, वीजिंग साउंड आएगी और आपको सोते समय काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है यानी कि स्लीप एपनिया, आपको सोने में तकलीफ होगी। होम्योपैथी से ब्रोंकाइटिस का इलाज पूरी तरह से संभव है। इसमें मेडिसिन काफ़ी इफ़ेक्टिव मानी जाती हैं, लेकिन मेरी आपसे रिक्वेस्ट है ये मेडिसिन आप होम्योपैथिक फिजिशियंस के अंडर में ही लें। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए हमसे जुड़े रहें।